देख सकते हैं ये रोड बना दिए हैं, बन गया, कंप्लीट हो गया। कल फिर बनाएंगे, आगे का ये बचा है 3-4 किलोमीटर बचा है। ये देखिए कल बनाएंगे। अब अभी हम लोग धुलाई कर रहे हैं। ये देखिए धुलाई भाई कर रहा है, अभी अंदर घुस के पानी मार रहा है, मशीन धुलाई करते रहे। बस आज के लिए बस इतना ही, अगले